समुद्र के अंदर से एक ऐसी आवाज रिकॉर्ड हुई जिसने साइंटिस्ट्स को हिला दिया। इसका नाम था ब्लूप। यह इतनी तेज थी कि हजारों किलोमीटर दूर तक सुनाई दी, किसी भी जाना पहचाना जानवर से ज्यादा पावरफुल। कुछ लोग कहते हैं यह किसी अननोन क्रीचर की आवाज थी। और सिर्फ ब्लूप ही नहीं, जूलिया नाम का एक और मिस्टीरियस साउंड भी रिकॉर्ड हुआ। आज तक कोई कंफर्म नहीं कर पाया यह क्या था, समुद्र के नीचे क्या छुपा है। लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और पाइए और भी ऐसे ही मिस्ट्रीज।